क्या हुआ? क्या हुआ? सुरक्षित हो बच्चा, बिल्कुल सुरक्षित हो। ये फ्रिज का है ना? अब बच्चा कहाँ चला? जो फैंटा की बोतल लेके जा रहा था, कौन? उससे छीननी थी फैंटा। देख रहे हो आप लोग पता है इस बंदे है ना, कितने प्यार से मेरे हाथ 800 में साढ़े बैठी 800 के ना कीड़े खिला दिए। है। और कुछ बोलने के है नहीं यार खास।